अस्सलाम वालेकुम बहनों भाइयों और दोस्तों। आज की मेरी रेसिपी है ड्राई खांसी की एक बहुत ही अच्छी घर की रेमेडी और घर का नुस्खा जो बड़ों बच्चों और सबके लिए आजमूदा है। ये है आपके पास बड़ी इलायची जो कि गरम मसाले में आपको आराम से मिल जाएगी। ये मैं ले रही हूँ 1 अदद। साथ में हमें चाहिए होगी शहद। आपने बड़ी इलायची को अच्छे से पहले चूल्हे पे पकाना है, फिर इसका आपने पाउडर बना लेना है इसको ग्राइंड करके। और फिर आपने क्या करना है, ये देखें पाउडर आपने लेना है और इसमें अभी आपने मिक्स कर लेना है शहद। आप कोई सा भी शहद ले सकते हैं, मैं रॉ हनी यूज़ करती हूँ, आपकी मर्ज़ी आप जो भी शहद लें। इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए जी, ये शहद हमने इस पाउडर में मिक्स कर लिया और अब ये मिक्स करने के बाद रेडी है। दिन में 2-3 बार खुद भी लें, बच्चों को भी दें, खांसी से